दोस्तों मैं हूं राशिद गजल बाश लाफानी दुनिया में आप सबको मेरा सलाम दोस्तों आज की हमारी ये वीडियो अम्बिया पर मुश्तमिल है अम्बिया कराम के वाक्यात पुरान पाक में वादे तौर पर बयान किए गए हैं ये वाक्यात महज किससे कहानियां ही नहीं बल्कि इनकी जानकारी पुरान पाक को सही तरह से समझने और दीन की राह में सही तरह ऐसी चलने का बेहतरीन जरिया भी है दोस्तों आदम अलहम दुनिया के पहले इंसान है लेकिन अक्सर लोगों के दिलों में ये ख्याल भी आता है कि आदम सलाम से पहले दुनिया में क्या था अगर साइंसी जाए तो दुनिया में इंसानी वजूद से पहले डायनासोर जमीन पर मौजूद थे लेकिन इंसानी आबादकारी से पहले ही इनका वजूद खत्म हो गया दोस्तों हमारी आज की इस वीडियो का टॉपिक कसरसुलमिया है इसीलिए हम दिन की रोशनी में जानते हैं कि आदम असलम की तकलीफ से पहले दुनिया में क्या था अल्लाह ताला फरमाते हैं, वो ही है जिसने आसमानों और जमीन को छ दिनों में पैदा किया और फिर अर्श पर जलवा फरमा हुआ वो खूब जानता है उस चीज को जो जमीन में जाए और जो उससे निकले और जो आसमानों से नीचे आए और जो कुछ उसमें चढ़कर जाए और जहाँ कहीं तुम हो वो तुम्हारे साथ है और अल्लाह तुम्हारे अमल को देख रहा है दोस्तों एक दफा का जिक्र है कि यमन से एक वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में दीन सीखने के लिए हाजिर हुआ वक्त में मौजूद लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप हमें बताइए आदम अलै सलाम से पहले दुनिया में क्या था तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अल्लाह था उससे पहले कोई चीज ना थी उसका अर्श पानी पर था और फिर लोहे महफूज पर हर चीज को लिख दिया गया और आसमान और ज़मीन को पैदा किया गया यानी इब्तिदा में पानी पर अर्श की तख़लीक हुई फिर कलम को, को पैदा किया गया उसके फौरन बाद लोहे को पैदा किया गया और कलम से लोहे महफूज पर पचास हजार साल पहले हर चीज को लिख दिया गया और इस तरह कलम की पैदाइश के बाद लोहे महफूज को पैदा फरमाया गया और फिर आसमान जमीन अल्लाह के हुक्म से वजूद में आए दोस्तों सैदना अबू हुरैरा से रिवायत है कि एक बार नबी अकरम वसल्लम ने सैयदना अबू हुरैरा का हाथ पकड़ते हुए फरमाया अल्लाह ताला ने हफ्ते के दिन मट्टी को पैदा फरमाया इतवार के दिन जमीन में पहाड़ को पीर के दिन दरख्त मंगल के दिन तकालीफ मसाइफ जरासीम और बीमारी को पैदा किया गया बुध के दिन नूर को जुमेरात के दिन जमीन में चौपाइयों को फैला दिया गया जुमे के दिन की आखिरी घड़ियों में यानी असर से रात के दरमियान में आदम सलाम को पैदा किया गया दोस्तों इंसानी तख्लीक के 2000 साल पहले फरिश्ते और जिन को पैदा किया जा चुका था इस तरह साइब अकल मखलूक में पहले नंबर पर फरिश्ते दूसरे नंबर पर जिन्नार और तीसरे नंबर पर इंसान आते हैं अल्लाह पाक ने जिन्नात को जमीन पर इख्तियार और अता की लेकिन जिन्नात ने अपने इन इख्तियार फायदा उठाने के बजाय और अल्लाह की हमदोसना करने के बजाय घमंड और में आकर जमीन पर डंगा फसाद खून रेजी ना इंसाफी ना फरमानी के साथ साथ शिरप में मुबतला होते चले गए और अल्लाह पाक को इनकी ये बात पसंद ना आई तब अल्लाह पाक ने इनका ये गरूर खाक में मिलाने के लिए जमीन पे एक नई मखलूक पैदा करने का इरादा फरमाया और दुनिया के सबसे पहले इंसान हजरत आदम आलाम को तख्लीक किया दोस्तों हजरत आदम आम की तख्लीक कैसे हुई ये हम आपको आने वाली नई वीडियो में बताएंगे इसी तरह की मालूमाती वीडियो को जानने के लिए हमारे चैनल लाफानी दुनिया को सब्सक्राइब करना ना भूलें अल्लाफ़